बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफिया से होंगे। मेरा दोस्त, मैं आज आपको 20 जानवर दिखा रहा हूँ जो प्योर राजनपुरी में आ रहे हैं, और 5-6 जो है ना इसमें सिंगों में आ रही हैं, बाकी जो है ना बगैर सिंगों में। इसमें 2 बकरे हैं, बाकी जो है ना 18 जो है ना फ़ीमेल हैं। ठीक है मेरा दोस्त, आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। इंशाल्लाह मैं सारी मालूमात इसी वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है। ठीक है, बाकी जो है ना हर किस्म के जानवर भी मौजूद होते हैं माशाल्लाह। ये बकरे भी मौजूद हैं, और बड़ा फार्म है अबू बकर गोट फार्म। आपको जिस क्वालिटी से भी जानवर चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे। ये जो है ना चारा खा रही है, और माशाल्लाह ये टोटल 20 का सेट है। 2 इसमें बकरे हैं, बाकी 18 जो है ना फ़ीमेल है। माशाल्लाह मैं एक एक भी आपको कोशिश करता हूँ, चेक कराता हूँ। प्योर राजनपुरी में आ रही है, और माशाल्लाह इंशाल्लाह रेट इसका इंतहाई मुनासिब होगा। और माशाल्लाह प्योर राजनपुरी 5-6 जो है ना सिंगों में आ रही है, बाकी जो है ना बगैर सिंगों में आ रही है। आपको बकरे भी चेक कराता हूँ माशाल्लाह। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। ये इंशाल्लाह ऑफ़र वाला रेट होगा, आपको इसी रेट में आपको कोई भी नहीं चेक कराएगा माशाल्लाह। ठीक है मेरा दोस्त, ये जो है ना अपने फार्म की ब्रीड है माशाल्लाह। ये इसकी उम्र जो है ना और 11 महीने, 10 महीने, 9 महीने। ठीक है मेरा दोस्त, और अभी साल की पूरी नहीं हुई, और माशाल्लाह क्रॉस के काबिल है। 2 बकरे भी इसमें छोड़े हुए हैं, आपको चेक कराता हूँ। बकरे भी और पट्ठे भी आपको चेक कराता हूँ एक एक करके माशाल्लाह। अगर इसमें 1, 2, 3 पसंद आती है उसका भी स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं। अगर इस तो ज़्यादा चाहिए आपको, 5, 10, 15 और 20, 50, 100 जितने भी जानवर चाहिए इंशाल्लाह आपको अबू बकर गोट फार्म से मिलेंगे, मुनासिब मिलेंगे माशाल्लाह। आपको पहले नंबर पे आपको बकरे चेक कराता हूँ, और 2 बकरे निकल जाओ माशाल्लाह। ये 2 बकरे आप पहले चेक कर लें, और माशाल्लाह नंबर 1 पे ये आ रहा है बकरा माशाल्लाह। ये बकरा भी चेक कर लें माशाल्लाह। ये भी 11 महीने का बकरा है, और प्योर राजनपुरी में आंखें इसकी आप चेक कर लें, प्योर गुलाबी में आ रहा है। और दूसरा बकरा भी आपको चेक कराता हूँ माशाल्लाह। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह ये दूसरा बकरा भी ये चेक कर लें। ठीक है मेरा दोस्त, ये दूसरा बकरा है। ये जो है ना सिंगों में आ रहा है, छोटे छोटे सिंग हैं, और माशाल्लाह ये दूसरा बकरा है माशाल्लाह। आपको पट्ठे भी चेक कराता हूँ माशाल्लाह। आपको पट्ठे भी चेक कर लें माशाल्लाह, और नंबर 1 पे ये आ रही है। ठीक है मेरा दोस्त, और वीडियो आपको मुकम्मल देखनी है, और चला फिरा के भी आपको चेक कराता हूँ। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह सारी की सारी और प्योर गुलाबी में आ रही है। बनने वाली चीज़ जब ये 2 से 3 बच्चे दे देगी, फिर ये 80,000, 85,000, लाख की आगे सेल होगी माशाल्लाह। ये क्रॉस के काबिल है, क्रॉस भी बकरा कर रहा है इसे। और टोटल जो है ना 20 का सेट है, आप चेक कर सकते हैं। ये चारा वगैरह खा रही है, प्योर गुलाबी में आ रही है माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त। ठीक है, बनने वाली चीज़ है। नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो। अगर कार्गो चाहिए आपने, कार्गो पाकिस्तान के किसी शहर में भी कार्गो चाहिए, कार्गो भी हो जाएगी। अगर ख़ुद आना है तो कम फार्म फिर भी कर लेना है। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह ये टोटल 20 का सेट है। आपको चेक कराता हूँ मेरा दोस्त, और सारी की सारी चलती फिरती भी आपको चेक कराता हूँ माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त, और बनने वाली चीज़ है। आपने जल्दी जल्दी रब्ता करना है माशाल्लाह। ये अबू बकर गोट फार्म से आपको मिलेंगी इंशाल्लाह, मुनासिब मिलेंगी। और ये चेक कर लें, अगर आपको 2-3 पसंद आती है उसमें स्क्रीनशॉट भी भेज सकते हैं मेरा दोस्त। ये चारा खा रही है माशाल्लाह। इसमें खस्सी बकरे भी मौजूद है मेरा दोस्त माशाल्लाह। ये जो है ना और माशाल्लाह ये 20 का सेट आपको मिलेगा 4.5 लाख का माशाल्लाह। 4.5 लाख का ये आपको कोई भी नहीं देगा। 10 महीने वाली, 9 महीने वाली, 11 महीने वाली पट्ठे हैं माशाल्लाह। प्योर राजनपुरी में आ रही है। इसमें जो है ना 2 बकरे हैं, बाकी जो है ना और 18 जो है ना फ़ीमेल है मेरा दोस्त। बनने वाली चीज़ है। अभी चारा वगैरह खा रही है, इधर उधर नहीं हो सकती। चला फिरा के मैं आपको चेक कराता हूँ, बाकी हर चीज़ की गारंटी होगी मेरा दोस्त। अगर ख़ुद आना है आपने फिर भी कम फार्म कर लेना है, अगर कार्गो चाहिए फिर भी बता देना है। ठीक है मेरा दोस्त, ये बनने वाली चीज़ है। बाकी हर किस्म के जानवर भी मौजूद हैं, ताकि की सीज़न है, और 2024 की कुर्बानी के लिए बकरे का माशाल्लाह वो भी आपको मिलेंगे माशाल्लाह, इंशाल्लाह मुनासिब मिलेंगे। ठीक है मेरा दोस्त, बकरे भी मौजूद हैं। 5 तो 6 हज़ार का फ़र्क होगा। दूसरे फार्म भी आप चेक कर लिया करें, अबू बकर गोट फार्म भी चेक कर लिया करें। बाकी आपको जहाँ से मुनासिब मिले वहाँ से ख़रीद कर लिया करें। ठीक है, ये जो है ना 20 का सेट में आपको अच्छी तरह के दिखाई होगी वीडियो इंशाल्लाह माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हैं। 10 महीने वाली, 11 महीने वाली ये जो पट्ठे हैं आपको देने वाला हूँ 4.5 लाख की 20 पट्ठे हैं। इसमें 2 बकरे हैं, बाकी जो है ना 18 फ़ीमेल हैं माशाल्लाह। मैं आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी मेरा दोस्त। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।